हेलो फ्रेंज आज हम बनाएंगे रेड चिली सॉस और इसे बनाने के लिए मैंने हाँ पर सूखी लाल मिर्चली हैं फ्रेंज इसका हम डंठल निकाल कर अलग कर लेंगे आप चाहें तो जो ताजी लाल में चाहती हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं अब फ्रेंज मैंने हाँ पर एक बाउल ले लिया है और इसमे मैं डाल रही हूं गरम पानी फ्रेंज पानी बिल्कुल गरम होना चाहिए और इसमें हम हमारी लाल मिर्चो को भीगो कर रख देंगे 5 मिनट के लिए फ्रेंट्स पांच मिनट हो चुके हैं मिर्चे हमारी नरम हो गई हैं अब इन्हें हम मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे और फ्रेंट्स जिस पानी में इसे हमने भिगोया था वही पानी हम यूज़ करेंगे इन्हें पीसने के लिए लेकिन इसमें हम और ingredients भी डालेंगे सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ lesson की थोड़ी सी कलिया और अब इसके अंदर मैं ले रही हूँ एक tomato अगर आपका tomato पूरी तरह से लाल है तो और भी अच्छा है बहुत ही अच्छा color आएगा इसमें अब हम इसमें डालेंगे नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लीजेगा और इन सब चीजों को हम अच्छे से पीस लेंगे पीसने के बाद friends हम इस तरह से अलग बाउल में इसे च्छान लेंगे किसी च्छनी की मदद से और जो भी इसमें से वेस्ट बचे का उसे अलग कर देंगे अब मैंने एक पैन चड़ाया है गैस पर उसमें हम ये जो लिक्विड बना था वो डाल लेंगे और इसमें मैं आड़ कर रही हूँ एक चम्मच चीनी अगर आपका पेस्ट बहुत ही ज़दा तीखा है तो आप दो चम्मच चीनी भी ले सकते है अब यह हमारा मिक्शर काफी पतला है तो इसे गाड़ा करने के लिए मैंने एक कटोरी में कौन फ्लोर लिया है एक चम्मच और यही मिक्शर का एक चम्मच पानी लेकर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद हम इस कटोरी में मिक्स किया हुआ कौन फ्लोर पूरे मिक्शर में डाल देंगे और गैस की आँच को बिलकुल लो फ्लेम पे कर देंगे इसे डालने के बाद हम इसे अच्छे से चलाएंगे और आप देखेंगे एक ही मिनट की इसकी कंसिस्टेंसी है बिलकुल जो मार्केट जैसा हमारा रेट जिली सॉस है वैसी हो जाएगी प्रेंस अगर आप कम तीखा काना पसंद करते हैं रेट जिली सॉस में आप थोड़ा सा मीठा एक्स्टर डाल सकते हैं प्रेंस ये हमारा बन कर रेडी हो गया है इसे हम गैस को बन कर देंगे अब फ्रेंस मैंने इसे गैस पर से हटा दिया है ये ठंडा हो गया है आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी आई है फ्रेंस अगर आप इसे लंबे समय तक रख रहे हैं तो इसमें एक चम्मच आप सिर्का जरूर डालेगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलेगा थेंक यू फ्रेंड